हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube चैनल फूड एंड हेल्थ प्लैनेट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप ये काढ़ा देख रहे हैं, यह एक ऐसा काढ़ा है जो आपकी सर्दी को, आपके जुकाम को, आपकी खांसी को मिनटों में दूर कर देगा। 102 बार अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपको अपनी सर्दी में, अपनी खांसी में बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, हम आपको इस काढ़े को बनाने का पूरा प्रोसेस बताएंगे, साथ ही एंड में यह भी बताएंगे कि इसका सेवन आपको कैसे करना है, किस तरह से और कितनी बार आप इसको पिएंगे तो आपको सर्दी और खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। इससे पहले फ्रेंड्स, आप हमारे इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारे इस चैनल के आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है। तो आइए देखते हैं इस काढ़े को कैसे बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, इस काढ़े को बनाने के लिए हम इस पैन में 2 गिलास पानी के डालेंगे। ये देखिए 2 गिलास पानी हमने इसमें डाला है। इसके साथ ही हम इसमें 1 चम्मच भर के आपको जीरा डालना है। इसको आपको बॉईल करने के लिए रख देना है। जब ये बॉईल हो जाएगा उसके बाद हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जीरे का पानी तो बनकर तैयार हो गया है। हमने इसको इतना काढ़ा है कि ये काढ़ा 2 गिलास से 1.5 गिलास तक रह जाएगा। अब हम इसमें से जीरे को एक बार छान लेंगे। ये देखिए हमने इस काढ़े में से जीरे को अलग कर दिया है। हमारे पास अब जीरे का पानी तैयार है। अब हम इसको दोबारा से गैस पे रख देंगे। अब हम इस जीरे के पानी में 7 से 8 तुलसी के पत्ते, जो मैंने पहले से ही साफ करके रखे हैं, उनको डाल देंगे। आप ध्यान रखिएगा कि तुलसी के पत्ते आपको तोड़कर नहीं डालने हैं, साबुत ही आप तुलसी के पत्तों को इसमें डाल दीजिएगा। इसके साथ ही आपको एक अदरक का टुकड़ा कद्दूकस कर लेना है। आपको ऑलमोस्ट 1 टेबलस्पून यानी कि 1 चम्मच भर के अदरक को कस लेना है और आपको इस काढ़े में उसको ऐड कर देना है। अब इन सब चीज़ों को आप अच्छे से बॉईल होने दीजिए। जब ये काढ़ा 1.5 गिलास से 1 गिलास रह जाएगा तब ये हमारा काढ़ा ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसको थोड़ी देर के लिए बॉईल होने दें। इसके बाद हम इसको छान लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा अब लगभग 1 गिलास के ऑलमोस्ट बराबर रह गया है। हम इसको स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे, फिर हम आगे का प्रोसेस शुरू करेंगे। इस तरह से हम इसको एक गिलास में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने 2 गिलास पानी डाला था। अब ये काढ़ा बनके ऑलमोस्ट 1 गिलास के इक्वल ही रह गया है। इतनी ही क्वांटिटी आपको लेनी है। अब हम इस काढ़े में ऑलमोस्ट 2 टेबलस्पून शहद मिक्स कर लेंगे। ये देखिए 2 टेबलस्पून हमने इसमें शहद मिला लिया है। जब ये काढ़ा थोड़ा सा ठंडा हो जाए, यानी बॉइलिंग हॉट ना हो, तभी आप इसमें शहद मिलाइएगा, क्योंकि हम बॉइलिंग हॉट चीज़ों के साथ शहद को नहीं मिक्स करते हैं। और इसी स्टेज पे, यानी कि ये बहुत तेज़ गर्म भी ना हो, बहुत बिल्कुल ठंडा भी ना हो, इस स्टेज पे ही आपको पीना है। अब हम आपको बताएंगे कि इसको आपको कैसे पीना है। फ्रेंड्स, आपको इसको सुबह के टाइम अगर आप इसको पियेंगे तो अपना असर सबसे ज़्यादा करेगा। साथ ही साथ इसको पीने के 1 घंटे पहले और 1 घंटे बाद आपको कुछ नहीं खाना पीना है। आप देखेंगे कि इसके 2-3 दिन के सेवन से ही आपको अपनी सर्दी और खांसी में बहुत ज़्यादा फर्क देखने को मिलेगा। आपको काढ़ा ये दिन में सिर्फ 1 ही बार पीना है। 1 ही गिलास इस काढ़े का आपको रोज़ पीना है। आपको ज़्यादा क्वांटिटी इसकी नहीं पीनी है। फ्रेंड्स, ये काढ़ा हमारा बनकर तैयार है। अगर आप इस बारे में कुछ और पूछना चाहते हैं, इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं, तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे वह जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है, हमारा ये सर्दी और खांसी का रामबाण नुस्खा पसंद आया है, तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और हमारे इस फूड एंड हेल्थ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।